This is logical consequence because once the committee's reforms were accepted by the Supreme Court in its order of 18 July 2016, it had to be implemented. There were obstructions, there were impediments, we fixed the timelines that was not adhered to. We submitted 3 reports before the Supreme Court. Even then it was not implemented. Obviously this was to happen and this has happened. It's the victory for the game of the cricket and it will flourish. Don't worry about that. Administrators come, administrators go. But ultimately it is for the benefit of the game and game will flourish, I am very sure. ये फैसला जो है ये भारतीय स्पोर्ट के लिए, भारतीय क्रिकेट के लिए बहुत अहम फैसला है और हम जो स्पोर्ट्स पीपल हैं, हिंदुस्तान के जितने भी स्पोर्ट्स पर्सन हैं उनके लिए बहुत खुशी की बात कहते हुए मुझे थोड़ी शर्म आ रही है क्योंकि ये नौबत आनी ही नहीं चाहिए थी। आई इसलिए है क्योंकि हमारे जो खेल करता हैं, जो एडमिनिस्ट्रेटर्स हैं, चाहे वो इंडियन ओलंपिक एसोसिएशन के हैं, चाहे BCCI के हैं, वो स्पोर्ट को एक पर्सनल फील्डम बना के बैठे हुए थे। आज जो देश का जो हाईएस्ट कोर्ट है, सुप्रीम कोर्ट, उन्होंने आज बता दिया है रास्ता क्या है और जिसके साथ कोई स्कोप रह नहीं जाता किसी भी ऑर्गेनाइजेशन के पास, किसी स्टेट एसोसिएशन के पास, कि वो अपनी मन मर्जी, अपनी जो जिसकी लाठी उसी की भैंस के तौर पे जैसे चली जा रहे थे, उसमें रुकावट आएगी, खलबली मचेगी। और ये भारतीय स्पोर्ट के लिए बहुत, क्रिकेट के लिए खासकर, ये बहुत खूबसूरत फैसला है।